यार बहुत जोर से टट्टी लग रही है, चलो जल्दी से एक बाल्टी पानी भर लेता हूँ। ओहो यार ये तो नल बेकार हो गया, नीचे से लीकेज कर रहा है। चलो कोई बात नहीं, मिस्त्री आ गया, अब इसी से ठीक करवाऊंगा इस नलके को। अरे मिस्त्री मुझको क्यों परेशान करते हो, 2 हफ्ते से नल बेकार चल रहा है लेकिन तुम अच्छी तरीके से ठीक क्यों नहीं करते हो। अरे यार गोलू तू टेंशन मत ले, आपके रेड वाला नल लगाऊंगा, ये कभी खराब ही नहीं होगा। अरे मिस्त्री जी तुम इनको लाइक करने के लिए बोल दो। अरे गोलू ये कोई कहने वाली बात है, ये लोग तो बहुत अच्छे हैं, तेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर देंगे। अरे गोलू ठीक है, फिर मेरा काम तो हो गया, मैं जा रहा हूँ। अब तू सैटरिन को खोल देना 2 घंटे बाद। चलो यार सैटरिन तो खोल दिया, अब जल्दी से पानी भर के टट्टी करने के लिए जाता हूँ मैं पहले